जी मैडम जी नमस्कार। जी नमस्कार मैम। नमस्ते जय हिंद शशि जी, नमस्ते। आपका स्वागत है। सर ये पूछना था, मैंने पहले भी आपसे पूछा था पोती के लिए। तो 8 साल की है, 9 में चल रही है लगी है। तो उसे वो खांसते हुए ऐसे करती है वो, और वैसे खांसती नहीं, आज कुछ खांसती है, खाने का टाइम पर ज्यादा करती सर। ऐसा करती, खाने के टाइम पर ज्यादा उत्साह होता। ठीक है, ठीक है। जी। तो हाँ, एक घरेलू नुस्खा उसे देकर देख ले बच्ची को, छोटी बच्ची है। ये जो मेथी का दाना तो आप जानते ही, मेथी साबुत जो होती है, इसको पाउडर बना लें और 1 चुटकी या 2 चुटकी मेथी का पाउडर 1 गिलास पानी में उबालें और उसमें 1 चुटकी या आधा चुटकी खाने का सोडा मिला करते हैं। तो इसको मिक्स करके गर्म पानी में, और बच्ची से कहें इसे चाय की तरह पी ले, थोड़ा गर्म हो जो उसको पी सके। रोज़ाना 1 बार पिला दिया करें, मुमकिन है कि बच्चे को फ़ायदा होना मुमकिन है। जी।